ये है हमारा 8301LC कंप्रेस्ड एयर सोर्स। इसे हम नॉर्मली जीरो एयर जनरेटर भी कहते हैं। ये हमारे एनालाइजर्स को जीरो एयर कैलिब्रेशन के लिए एयर प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है। इसके अंदर आप ये देख सकते हैं, अभी हमने ये खोल के रखा हुआ है मेंटेनेंस करने के लिए, ओपन सिचुएशन में है। आज हम इसकी सर्विसिंग में ये इसके अंदर जो पंप है इसकी सर्विस किट चेंज करेंगे, जिसे हम पंप सर्विस किट कहते हैं। अब आप देखेंगे कि इसकी पंप सर्विस किट किस तरह से चेंज की जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि हमने पंप को इस इंस्ट्रूमेंट से, जीरो एयर जनरेटर से सेपरेट कर लिया है। अब हम इस पंप को खोलेंगे इसकी पंप सर्विस किट को चेंज करने के लिए। आप ये देख सकते हैं कि ये हमारा पंप कंट्रोल पैनल है इस जीरो एयर जनरेटर का, कंप्रेस्ड एयर सोर्स का। अब हम इसको पंप को इस एपरेटर से सेपरेट करने के लिए स्क्रूज को अनस्क्रू करने के बाद इसके इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस को यहाँ से हटाएंगे। आप ये देख सकते हैं कि इसमें जो आपका पहला वायर आ रहा है ये पंप की केबल है। इसके आपके 3 वायर्स लगे हुए हैं। सबसे ऊपर में रेड है, सेकंड ब्लू एंड थर्ड वन इज येलो एंड ग्रीन। इसमें रेड आपका सप्लाई का है, ब्लू वन इज फॉर न्यूट्रल एंड दिस येलो एंड ग्रीन इज फॉर अर्थ कनेक्शन। अब हम इसको इस जंक्शन से अनस्क्रू करके ओपन कर देंगे। और ये हमने तीनों केबल्स इससे सेपरेट कर लिए हैं। अब आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस को खोलने के बाद हम सबसे पहले इसमें आपका जो ऊपर के आप देख सकते हैं ये कैप बना हुआ है, जिसमें कि आपका ए पार्ट आपका एयर इनकमिंग के लिए है और सी जो आपका नेम दिया हुआ है ये आपका एग्जॉस्ट के लिए। इस प्लेट को हम अनकवर करेंगे। ये आपके चारों तरफ स्क्रू दिए हुए हैं, इनको अनस्क्रू करने इसके बाद अब इस प्लेट को अनस्क्रू करने के बाद आप देखेंगे सबसे पहले इसका ऊपर का टॉप कवर हटाएं। इसका इनर सरफेस इस तरह से है कि आपका इनकमिंग इस पार्ट से अंदर आता है, यहाँ ट्रेवल करके और इस प्लेट से, इस होल से बाहर जाता है। इसके नीचे आपका ये प्लेट दिया हुआ है। इसके बाद आप इस प्लेट को हटाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि ये एक्चुअली आपका प्लंजर है। आप ये जो आप इसमें छोटा सा पार्ट देख रहे हैं ये आपका एक सिलेंडर है और ये इसमें आपका प्लंजर लगा हुआ है। ये भी हमारा साइड कवर इसका स्क्रूज के थ्रू इस पर कसा हुआ है। बस छोड़ एक सेकंड। आप देख सकते हैं कि हमने इसके चारों स्क्रूज खोल दिए हैं। अब हम इस कवर को हटाएंगे तो इसके नीचे आप एक ये फैन देख सकते हैं। जब हमारा ये फैन मूव होता है तो ये देखिए आप ऊपर देख सकते हैं कि मूवमेंट के साथ ये प्लंजर हमारा ऊपर नीचे रेसिप्रोकेट हो रहा है। ये ऊपर नीचे के मोशन को हम रेसिप्रोकेटिंग मोशन कहते हैं। तो इस तरीके से ये रेसिप्रोकेट हो रहा है, इसी से हमारा एयर जनरेट होता है। अब हम आपको दिखाएंगे कि ये फैन किस तरीके से इसमें से निकाला जाता है। इसको आप प्रॉपरली फैन के नीचे की
फिन्स की नीचे की तरफ से होल्ड करें और इसको स्लोली उंगली के सपोर्ट के साथ ऊपर की तरफ खींचें। ये इस तरीके से आपका फ़ैन बाहर आ जाता है। अब फ़ैन को निकालने के बाद आप इसमें देख सकते हैं कि हमारे शाफ्ट के ऊपर पीछे की साइड में एक फ्रेम के अंदर ये बियरिंग लगा हुआ है अंदर, और उसके ऊपर एक फ्रेम है जिसमें कि हमारा ये सिलेंडर और प्लंजर फिट है। ये हमारा बियरिंग से ऊपर एक बियरिंग के लिए सपोर्ट दिया हुआ है जो कि हमारा शाफ्ट से एलन स्क्रू के साथ अटैच्ड होता है। आप ये देख सकते हैं कि यहाँ हमने एक एलन की डाली हुई है उसको खोलने के लिए। इसी पॉइंट पर एक एलन स्क्रू होता है अंदर, उसको हम एलन की हेल्प से ओपन करते हैं। लेकिन वो एलन स्क्रू बाहर नहीं आता है। आप इसको ओपन करेंगे लेकिन ये एलन स्क्रू बाहर नहीं आएगा। आप इसके नीचे हमने आपको जैसे बताया कि बियरिंग की एक कवरिंग है। आप इसमें नीचे देख सकते हैं कि एक ये बीच में एक और एलन स्क्रू लगा हुआ है इस बियरिंग को इस शाफ्ट के ऊपर फिट रखने के लिए, टाइट रखने के लिए। इसको भी हम एलन की हेल्प से खोल देंगे। ये स्क्रू बाहर आएगा, ऐसे सब देखते और ये हमारा स्क्रू बाहर आ जाता है। इसके बाद हम पूरा ये सेट आपका बाहर आ जाता है। ये आप देख सकते हैं कि ये बियरिंग है, बियरिंग के साथ इसका ये सपोर्ट लगा हुआ है। ये इसमें बुश की तरह फिट है और हमारे इस होल में शाफ्ट फिक्स हो जाती है। अब आप देख सकते हैं कि अब हम निकालेंगे इसका ये प्लंजर वाला पार्ट। ये इस तरीके से आप बाहर निकाल सकते हैं। अब आप देख सकते हैं हम ये इसका सिलेंडर और पिस्टन असेंबली पुरानी वाली हटाकर ये नया सिलेंडर और पिस्टन लगाएंगे। ये हमारा आता है एक पंप सर्विस किट में। इसके साथ हमारी कुछ रबर सीलिंग्स, एक ये ओरिंग और ये कुछ नट और स्क्रूज आते हैं। ये जो आप हमारा इसके साथ ये ट्यूब देख रहे हैं, इसमें हमारा एक लुब्रिकेंट होता है जो कि हम इसके साथ जो स्क्रूज आए हैं उन पर लगाते हैं और ये हमारे इसके लुब्रिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है, जिससे कि ये इसमें कभी भी रस्टिंग की प्रॉब्लम ना हो और ये इजीली आप कभी भी खोल और कस सकें। अब देखिए कि हमने इसमें अपने पंप में ये नया सिलेंडर और पिस्टन असेंबली लगा दी है और उसको लगाने के बाद इसमें ये बियरिंग असेंबली फिट करेंगे। आप ऊपर से देख सकते हैं। और अब ये बियरिंग, इसका जो स्लॉट बना हुआ है सर्कुलर स्लॉट, इसके अंदर इस तरीके से पुश करके फिट कर दी जाती है। अब हम इसके अंदर जो एलन स्क्रू है उसे दोबारा से टाइट कर देंगे और इसको हम इस स्लॉट से अंदर डालकर, अंदर आप देख सकते हैं कि इस होल में इसको टाइट कर दिया जाता है। इससे आपकी बियरिंग वापस पिस्टन सिलेंडर असेंबली में फिट हो जाती है। इसके बाद हम इसकी बियरिंग का जो पेयर है उसके अंदर के एलन स्क्रू को कसेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं कि हमारी शाफ्ट के ऊपर पूरा सर्कुलर है और ऊपर कुछ पार्ट इसका प्लेन बना हुआ है। इस प्लेन पार्ट को
आप ये फैन के स्लॉट में भी देख सकते हैं बीच में कि कुछ पार्ट, बाकी पार्ट सर्कुलर है लेकिन कुछ पार्ट प्लेन है। उसके साथ अलाइन करते हुए, मिलाते हुए इसको वापस शाफ्ट में पुश कर देते हैं और ये इस तरीके से इसमें फिट हो जाता है। आपने देखा कि जैसे जैसे हमारा फैन मूव होता है, आपका पिस्टन ऊपर नीचे रेसिप्रोकेट होने लगता है। अब आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर की जो कवरिंग प्लेट है, उसके ऊपर इसके अंदर की साइड में ये आपका एक ओरिंग लगा हुआ है। इस ओरिंग को हम चेंज करेंगे। इसके लिए पहले हमें इसको निकालना होगा। और आप देख सकते हैं कि इसमें एक बहुत ही पतली सी आपके इस फ्लैट में और इस स्ट्रिप के बीच में एक स्पेस बन गया है, इसके एजेस पर, इसके किनारे की तरफ। इस स्पेस की वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है इसको, इसीलिए हमें इस स्ट्रिप को भी चेंज करना होगा। इसको स्ट्रिप को चेंज करने के लिए हम सबसे पहले इसके स्क्रू को खोलते हैं। और इसकी जगह पर हम हमारे असेंबली में आए नए वाले स्ट्रिप्स लगाएंगे। ऐसा ही एक स्ट्रिप इसके बैक साइड में भी लगा होता है, इसको भी हमें खोलना है। आप इसमें भी देख सकते हैं कि उसी तरीके से इसमें भी आपका स्पेस क्रिएट हो गया है। ये देख सकते हैं आप, स्पेस क्रिएट हो गया है। इसी कारण से हमें इन दोनों स्ट्रिप्स को चेंज करना होगा। ये स्ट्रिप्स भी हमारे पंप सर्विस किट का ही पार्ट होता है। इनको लगाने से पहले इस प्लेट को अच्छी तरीके से कपड़े से पोंछकर साफ कर लें। और इसके बीच में जो आपके थोड़े से रफ हो गया है, इसको एमरी पेपर से थोड़ा सा स्मूथ कर लें। आप ये देख सकते हैं कि ये एमरी पेपर से इसको रगड़ कर साफ़ कर दिया जाता है। इससे इसकी सारी रफनेस और इस पर डिपॉजिट जो हार्ड डस्ट है वो पूरी हट जाती है। इसको फिंगर से थोड़ा चेक कर लें कि अभी ये स्मूथ हुआ है या नहीं। अब हम इसके ऊपर इसके नए स्ट्रिप्स लगा देंगे। इस प्लेट में और इस स्ट्रिप के बीच में बिल्कुल भी गैपिंग नहीं है, ये आपस में एकदम चिपके हुए हैं। ऐसा ही स्ट्रिप हम इसके अपोजिट साइड में
इस सरफेस पर भी लगाएंगे। ये देखिए, अब आपका दोनों तरफ जो स्ट्रिप लगा हुआ है उसमें बिल्कुल भी स्पेसिंग नहीं है। इसके बाद इसके जो आपकी ऊपर की कवरिंग है उसमें भी आप देख सकते हैं कि साइड में आपकी एक रबर सील दी हुई है, इसको भी इस पर से हटा दें, क्योंकि ये भी आपकी रिप्लेस की जाती है। और इसके अंदर ये आप देख सकते हैं कि काफ़ी डस्ट डिपॉजिट हो गई है। ये बेसिकली आपका एयर का मॉइस्चर है जो डिपॉजिट हो जाता है। इसको भी पूरी तरह से क्लीन कर दें। फिंगर से टच करके आप चेक कर सकते हैं कि स्मूथनेस इसकी एजेस पर, इसकी साइड्स पर है या नहीं। ना होने पर आप इसे एमरी पेपर से थोड़ा रब करके स्मूथ कर लें। इधर ये दिखा दो, हमने ये लगाया, बोल दो भैया, हमने इसमें इसके बाद कर दिया। हमने अपनी इस प्लेट पर जो ओरिंग, दूसरा ओरिंग सेट कर दिया है। इसी तरह से हम अपनी इस प्लेट पर भी इसका जो रबर सील है वो सेट कर देंगे। अब हम इस पर नया वाला रबर सील दोबारा से फिट कर देते हैं, पुराना वाला हटाकर नया वाला लगा देते हैं। आप देखिए कि ये वाला प्लेट हम वापस इस पर लगाएंगे और इसका भी जो स्क्रू है इसके लिए आपकी पिस्टन में एक स्लॉट दिया हुआ है, उसके साथ मैच करना चाहिए। अदरवाइज जब ये आपका ऊपर नीचे रेसिप्रोकेट करेगा तो वो इस स्क्रू से टकराएगा। अब आप देख सकते हैं कि इसको हम जब इसके ऊपर फिट कर देते हैं तो ये इस तरीके से इस पर पोजीशन सेट हो जाती है। इसको लगाने के बाद हम इसके ऊपर इसका अपर प्लेट इस तरीके से फिट कर देते हैं। अब हम वापस इन होल्स में इनके स्क्रूज को फिट कर देंगे। आप स्क्रूज लगाने से पहले इस पे आप इसमें इसकी लॉक टिप को लगाना ना भूलें।
इसको कसते में समय ध्यान रखें कि आप जब एक साइड का स्क्रू टाइट करेंगे तो नेक्स्ट स्क्रू जो टाइट करेंगे वो उसका अपोजिट डायरेक्शन का स्क्रू होना चाहिए। जैसे पहले आपने इस तरफ का स्क्रू टाइट किया, उसके बाद इसके अपोजिट इस तरफ, इसके बाद साइड्स के स्क्रू। अब आप वापस इसका फैन कवर लगा दीजिए। अब फैन कवर लग जाने के बाद ये पंप हमारा तैयार है वापस अपने कैबिनेट में कसने के लिए। ये अपना कंप्रेस्ड एयर सोर्स का जो पंप है वापस इसके फ्रेम में कस दिया है। अब हम इसकी ट्यूबिंग को दोबारा इसमें रिकनेक्ट कर देंगे। ये देखिए, सबसे पहले हम इधर का ये ट्यूब अटैच करेंगे। ट्यूब अटैच करते समय आप ये देख लें कि इसके निकालते और अटैच करते समय आप इसके फेरोल्स का ध्यान रखें कि ये ना निकल जाए। और ट्यूबिंग के फिट करने के साथ हम इसमें कनेक्ट करेंगे इसके इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस। इसको आप अनवायर या दोबारा कनेक्ट करते से पहले ये ध्यान रखें कि आपने कौन सा वायर किस जगह से खोला था, या इफ पॉसिबल उसको किसी पेपर पर नोट कर लें जिससे कि आपको कनेक्ट करते टाइम पर प्रॉब्लम ना हो। ये ब्लू वाला हमारा ये मेम्ब्रेन ड्रायर है। इसके एक सिरे को हम पहले इस ट्यूब के साथ कनेक्ट करते हैं, आप इधर देख सकते हैं। और उसके बाद आपके इसके फिक्स करने के लिए इसमें स्लॉट्स दिए हुए हैं, ये प्लास्टिक के, इसमें फिक्स कर दो। अब आप देख सकते हैं कि हमने इसका मेम्ब्रेन ड्रायर फिट कर दिया है और वापस इसके सिरे पर ये ट्यूब कनेक्ट कर दिया। इसके बाद हम इसकी इलेक्ट्रिकल सर्किटरी की कवरिंग करेंगे। इस कवरिंग में सबसे पहले एक प्लेट रखेंगे, एक ही इसको होल्ड करने के लिए एक सेपरेट वॉशर। सबसे पहले आप इसमें स्क्रू में स्प्रिंग वॉशर डालेंगे, उसके बाद इसका प्लेन वॉशर और लास्ट में आपका ये होल्डिंग वॉशर। इसको अभी पूरी तरह से टाइट करने से पहले आप इसके चारों वॉशर स्क्रूज उनके रेस्पेक्टिव प्लेस पर टाइट कर लें